Hey guys, my name is Adarsh and welcome to my YouTube channel A1 Prime Script. So in this video, we will discuss about top Hollywood aggressive adult movies. So dosto, aapko nahi pata hai in movie ke baare mein, so no problem. Ye video aapke liye hai. So movie ko ant tak dekhna and channel pe naye ho, to channel ko subscribe kar dena and press the bell icon. So let's get started. So guys, first number par aati hai Desire. Desire is a 2011 French erotic film. It's based on the drama and comedy. Yes guys. And aap to samajh hi gaye honge ki kaise main drama and comedy ki baat kar raha hu. Jo sabat to guys, is film mein ladki ki desire, matlab jo sexually iske desire rehte hai, wohi sab movie mein present kiya hai. So ye movie to main recommend karunga because awesome movie and jo aapko chahiye movie mein aapko kab mil jayega. Okay, so guys, movie ki rating ki baat kare to movie ko rating mila tha 5.5 out of 10 and iska watch running time is 1 hour 43 minutes. So guys, second number पर आती है Lie with Me is a very erotic and pointless romance film. Yeh film two charming couple पर आधारित. And guys, इस film को rating मिली थी 5.3 out of 10 on IMDb. And इसका movie का watch running time है 1 hour 33 minutes. And guys, यह film भी अच्छी है, ठीक ठाक. So guys, the next movie is Sex and Lucy. Sex and Lucy is a 2001 Spanish drama romance film. And guys, तुम को मैं explain तो नहीं करूँगा, because ये पूरी movie romance पर आधारित है. तो अगर आपको interest है इस movie को देखना, तो आप देख सकते हैं, because ये film तो erotic drama पर based है. तो इसमें सब adult scenes तो available है, तो आप देख सकते हैं. And guys, इस movie के rating की बात करें, इस movie को rating मिला था 7.1 out of 10. And इसका Rotten Tomatoes पर score है 71%, इस openly fresh है. So guys, the next movie is Basic Instinct 2. Basic Instinct 2 is a 2006 erotic thriller mystery film and this film's sequel 1992 wali Basic Instinct par aadharit hai. So is film mein bataya gaya hai ki jo leading actress hoti hai uska jo boyfriend rehta hai uska murder hota hai and then jo detective aata hai uska case handle karne ke liye usi time jo apni leading cast hai वो उसको सर्विस करती है. ये सब इस मूवी में बताया गया है. बोलूँगा ये मूवी अच्छी है एंड आपको भी मैं रिकमेंड करूँगा. आप भी इस मूवी को ज़रूर देखना, आपको मज़ा आएगा देखने के लिए. एंड इस मूवी को देखना होगा तो अमेजोन प्राइम पर देख सकते हो. मूवी की रेटिंग की बात करें, इस मूवी को रेटिंग मिला था 4.4 आउट ऑफ 10 एंड इसका वॉच रनिंग टाइम है 2 आवर्स. द नेक्स्ट मूवी इज द सेंटर ऑफ द वर्ल्ड. तो गाइस, मूवी के टाइटल से तो आपको पता ही चल गया होगा कि कौन से सेंटर की बात की जा रही है. सो जोक्स अपार्ट साइड में रखते हैं, दिस मूवी इज अ 2001 अमेरिकन एरोटिक ड्रामा फिल्म है एंड यह फिल्म में सेम जो फर्स्ट नंबर पर डिजायर मूवी थी वही मूवी है सेम उसकी कॉपी. बट एक्चुअली इसमें बताया गया है कि इस मूवी में फ्रेंच वुमन रहती है एंड इसमें अमेरिकन वुमन है. तो गाइस, मूवी की रेटिंग बात करें तो इसको IMDb पर रेटिंग मिली थी 5.8 एंड इसका वॉच रनिंग टाइम है 1 hour 28 minutes का. तो गाइस, इस मूवी को तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा. द नेक्स्ट मूवी इज मैलिना. मैलिना इज अ 2001 एरोटिक ड्रामा फिल्म है एंड गाइस, इस मूवी को रेटिंग मिली थी 7.5 आउट ऑफ 10 एंड इसका वॉच रनिंग टाइम है 1 hour 48 minutes का. एक्चुअली गाइस, इस फिल्म की बात करें तो यह फिल्म अच्छी है एंड इस फिल्म में बताया गया है कि 13 साल का लड़का उससे ज्यादा उम्र की औरत से वो प्यार करता है एंड यही सब इस फिल्म में बताया गया है. सो गाइस, द नेक्स्ट मूवी इज व्हाट एवरी फ्रेंच वुमन वांट्स. दिस मूवी इज अ 1986 एरोटिक ड्रामा कॉमेडी फिल्म है एंड इस फिल्म की बात करें तो इस फिल्म में बताया गया है कि एक लड़का है वो पूरी गांव की लड़कियों को प्रेग्नेंट करता है. एक्चुअली यह फिल्म अडल्ट है बट इसमें ज़्यादातर तो कॉमेडी है तो मज़ा आएगा आपको देखने के लिए फिल्म. एंड गाइस, इस मूवी की रेटिंग की बात करें, इस मूवी को रेटिंग मिली थी 5.9 आउट ऑफ 10 ऑन IMDb एंड का वॉच रनिंग टाइम है 1 hour 35 minutes का. So guys, the next movie is Nymphomaniac Volume 2. This movie is a 2013 full erotic film. इस फिल्म को मैं रिकमेंड करूंगा. अगर फुल एरोटिक फिल्म देखनी है तो ये मूवी बेस्ट है. इस मूवी की रेटिंग की बात करें तो इस मूवी का रेटिंग मिली 6.7 आउट ऑफ 10 ऑन IMDb. रोटन टोमेटो मीटर पर इट्स ओपनली 60% फ्रेश है एंड इसका वॉच रनिंग टाइम है 2 hour 3 minutes. Hey guys, thank you for watching this video. चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड प्रेस द बेल आइकन सो यू कैन नेवर मिस द A1 Prime Script. बाय.